कभी सोचा है जब कोई रेलवे ट्रैक खराब हो जाता है तो उसे ठीक कैसे किया जाता होगा? चलिए हम बताते हैं। दोस्तों, भारत में रेलवे ट्रैक को ठीक करने के लिए कुछ इस तरह की मशीन का इस्तेमाल करते हैं। इस मशीन से खराब ब्रेकर को हटाकर नए ब्रेकर्स को ट्रैक पर लगा दिया जाता है। लेकिन चाइना वाले यहाँ भी पीछे नहीं है, क्योंकि वे रेलवे ट्रैक खराब होने पर पूरे के पूरे दूसरे ट्रैक को ही लगा देते हैं। वहीं जापान की सड़कों पर ऐसी बस चलाई जाती है जो चलते चलते कुछ ही देर में डिवाइडर को बिछा देती है, क्योंकि वहाँ के हाईवे पर जिस साइड ट्रैफिक ज्यादा होता है उस तरफ की सड़क को चौड़ा कर दिया जाता है।